को मिलाते हैं ट्यून जैक्सन म्यूजिक के गायिका से आपसे रूबरू कराते हैं। क्या नाम हुआ आपका? सानिया संगम। कितना उम्र हुआ आपका? 13 साल। मात्र 13 साल। 13 साल में आप गाना सीख गई हैं? जी हाँ। कुछ गा के सुने। सबसे पहले तो आप बीटी न्यूज में आपका स्वागत है। आप लोग को भी सादर सादर प्रणाम। अब कुछ दर्शकों को आप अपने जुबान से गा के सुनाइए। पहली दफा यूं ऐसे मिली तू, बन गई दिल की धड़कन। पहली दफा यूं ऐसे मिली तू, बन गई दिल की धड़कन। आई है जब से तू जिंदगी में, आई है जब से तू जिंदगी में, तेरे सिवा कोई सहारा नहीं। पहली दफा यूं ऐसे मिली तू, बन गई दिल की धड़कन। तो अभी आप सुन रहे थे सानिया संगम की आवाज़, मधुर आवाज़ में